ये छोटा सा मेंढक शेर बन गया। लेकिन उसके बाद जो हुआ उसने सबको हैरान कर दिया। एक बहुत ही सुंदर जंगल था जहाँ सारे जानवर खुशी खुशी रहते थे। जंगल के बीचों बीच एक तालाब था जिसमें फिको नाम का एक छोटा सा फुदकता हुआ मेंढक रहता था। फिको का एक बहुत बड़ा सपना था, जंगल का राजा बनना। हर सुबह वह एक चट्टान पर चढ़ता और शेर की तरह दहाड़ने की कोशिश करता, लेकिन वह ठीक से दहाड़ ही नहीं पाता था। सब जोर जोर से हंसने लगते। बंदर उसे चिढ़ाते, क्रोकिंग क्रोकिंग। फिको गुस्सा हो जाता। मजाक मत उड़ा, फिको बोला। बस इंतजार करो, एक दिन मेरी दहाड़ पूरे जंगल को हिला देगी। उस रात असली शेर दहाड़ा। उसकी दहाड़ इतनी भयानक और ताकतवर थी कि बंदर ऐसे डरकर भागे जैसे उनके पंख निकल आए हों। यह देखकर फिको ने फिर से सोचा, उसे भी शेर बनना है, जंगल का असली राजा। तब उसने जादुई कछुए की मदद लेने का फैसला किया। जब सबको उसकी योजना के बारे में पता चला तो सबने उसका मजाक उड़ाया और उसे रोकने की कोशिश की। मत करो फिको, तुम मेंढक हो, शेर नहीं। जो हो वही बने रहो। लेकिन फिको अपनी जिद पर अड़ा रहा। आखिरकार जादुई कछुआ अपनी जादुई शक्तियों से उसकी इच्छा पूरी करने के लिए मान गया। तालाब का पानी उबलने लगा, पूरा जंगल शांत हो गया, यहाँ तक कि बंदरों ने भी हंसना बंद कर दिया। अचानक तालाब चमकने लगा। जादुई कछुआ धीरे धीरे पानी से बाहर आया। कछुए ने कहा, चिल्लाने की क्या जरूरत, जब तुम अपग्रेड हो सकते हो। फिर कछुआ जोर से बोला, पूरी शक्ति। सुनहरी रोशनी ने फिको को चारों तरफ से घेर लिया। उसका छोटा सा मेंढक वाला शरीर बड़ा होने लगा और बड़ा और बड़ा, जब तक कि फिको एक विशाल शेर नहीं बन गया। फिको ने गर्व से इधर उधर देखा, फिर उसने गहरी सांस ली और कहा, ओ, मैं शेर बन गया हूँ। उसने दहाड़ने की कोशिश की, लेकिन असली शेर जैसी डरावनी दहाड़ की जगह उसकी आवाज कमजोर और मजेदार निकली। वह फिर भी असली शेर की दहाड़ की बराबरी नहीं कर पाया। बंदर और जोर से हंसने लगे। शेर बनना फिको ने जितना सोचा था उससे कहीं ज्यादा मुश्किल था। शेर बनने के बाद भी वह मेंढक की तरह कूदने की कोशिश करता रहता था, क्योंकि अंदर से वह अब भी एक मेंढक ही था। लेकिन वह ठीक से कूद भी नहीं पाता था और ना ही असली शेर की तरह दहाड़ सकता था। एक दिन फिको ने अपनी मेंढक वाली जीभ से एक मक्खी पकड़ने की कोशिश की, लेकिन शेरों की लंबी चिपचिपी जीभ नहीं होती। मक्खी हंसते हुए उड़ गई। अच्छी कोशिश। बंदर फिर मजाक उड़ाने लगे, लो पकड़ो जंगल के राजा। फिको उदास हो गया। वह बोला, मुझे अपनी मेंढक वाली जीभ याद आती है, मुझे अपनी पुरानी जिंदगी याद आती है। अब वह फिर से मेंढक बनना चाहता था, क्योंकि उसे समझ आ गया था कि वह सबसे ज्यादा खुश तब था जब वह खुद था। इसलिए वह दोबारा जादुई कछुए के पास मदद मांगने गया। अगली सुबह फिको फिर से एक मेंढक बन चुका था। वह बहुत खुश था। वह इधर उधर खुशी से कूदने लगा। फिर वह अपनी पसंदीदा चट्टान पर चढ़ा और गहरी सांस ली। इस बार सबने उसकी हौसला अफजाई की। बंदर चिल्लाए, यही है हमारा फ्रॉकिंग। फिको आखिर समझ गया था कि खास बनने के लिए किसी और जैसा बनने की जरूरत नहीं होती। सबसे बड़ी खुशी खुद होकर जीने में है।